ये सांप दिखने में जितना खूबसूरत है उतना ही खतरनाक भी है। दरअसल इसका नाम है मलाया ब्लू कोरल सांप, जिसे कैलियोफिस बाइविरगाटस भी कहा जाता है। ये दक्षिण पूर्व एशिया के घने जंगलों में पाया जाता है, जैसे मलेशिया, थाईलैंड, इंडोनेशिया और सिंगापुर। ये अपनी खूबसूरती से कहीं ज्यादा अपने जहर के लिए जाना जाता है। इसका जहर, जिसे न्यूरोटॉक्सिन कहते हैं, सीधे आपके नर्वस सिस्टम पर हमला करता है। इसका जहर शिकार के नसों को इस कदर ओवर स्टिमुलेट कर देता है कि शिकार की मौत कुछ ही सेकंड में हो जाती है। इसी वजह से इसे किलर ऑफ किलर्स भी कहा जाता है, क्योंकि ये कोबरा और वाइपर जैसे दूसरे जहरीले सांपों को भी अपना शिकार बना लेता है। ये मांसाहारी जीव है जो छोटे सांप, मेंढक और छिपकलियों को खाता है। यह ज्यादातर रात में शिकार करता है और दिन में पत्तों के ढेर या जमीन के नीचे छिपा रहता है। इसकी नजर भले ही कमजोर होती है, लेकिन ये जमीन के कंपन और गंध को आसानी से पहचान लेता है। आमतौर पर ये इंसानों से दूर ही रहता है, लेकिन अगर इसे उकसाया जाए या गलती से आप इसके रास्ते में आ जाएं, तो इसका काटना एक बेहद खतरनाक। ये सांप दिखने में